A very good morning, dear students. Today topic is phrases and clauses. Okay, so first I will explain phrase. Phrase क्या होती है? Phrase a group of words that make sense but not a complete sense. जो phrase होती है वो क्या होती है? जो phrase होती है group of words, जो group of words यानी जो शब्दों का एक समूह है जो sense देते हैं but कंप्लीट सेंस नहीं देते हैं. फ्रेजेस को हिंदी में हम वाक्यांश बोलते हैं. इट मीन्स वाक्य का एक अंश. ये एक सेंटेंस में ही एक जो होते हैं उनका एक पार्ट होती है फ्रेजेस, बट वो कंप्लीट मीनिंग नहीं देती है. ओके, नाउ लेट्स सी हियर व्हाट इज अ फ्रेज. सो फ्रेज क्या होती है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स एंड नो सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन. ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, इसमें कोई सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन नहीं होता है. थर्ड, नो मीनिंग इफ यूज अलोंग. यदि हम इनका अलोंग यूज करते हैं इसका कोई मीनिंग नहीं होता है. एंड फोर्थ इज इफ यूज इन अ सेंटेंस हैज अ यूनिक मीनिंग. अगर हम इनका यूज करते हैं फ्रेजेस का सेंटेंसेस में तो वो अपना एक यूनिक मीनिंग रखती हैं. ओके, सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड फ्रेजेस विद द हेल्प ऑफ द एग्जाम्पल्स. फर्स्ट, आई बिल्ट अ ब्यूटिफुल होम. दिस इज अ सेंटेंस. वाई? बिकॉज फर्स्ट सेंटेंस आई टोल्ड फोर पॉइंट्स. फर्स्ट, इट ऑलवेज बिगिन विद कैपिटल लेटर एंड एंड विद फुल stop and exclamation mark and interrogative mark. And second, I told it should be arranged in a proper manner. And I told a verb. It's very important for sentence. So all things I have written in this sentence. But if I will not write I built. I is a subject and built is a verb. So it becomes a phrase. A beautiful home. ये एक phrase होगी, ठीक है? अगर मैं subject और verb का use करूँगी, it will become a sentence, ठीक है? So a beautiful home, this is phrase. क्यों है phrase? क्योंकि ये group of words है, लेकिन इसमें subject और verb का combination नहीं है. Second, Mr. Mehra is a woman of great intelligence. So this is a sentence because Mr. Mehra is a subject and is a verb. Okay, but if I will not write Mr. Mehra and is without subject and verb, if I will write, so these group of word it become phrase. तो ये क्या है? A woman of great intelligence. ये एक phrase होगी. क्यों होगी phrase? क्योंकि न ये group of word है और ना इसमें कोई subject verb combination है. Now let's see third example. The traveler sat down under a tree. So in this sentence, this is a phrase and the traveler it's a subject and sat down it's a verb. Okay, so without subject and verb if I will write under a tree it's a phrase. यह एक phrase है, ठीक है? But phrase को हम sentence कैसे बनाएंगे? हम subject और verb का use करके एक phrase को हम sentence में change कर सकते हैं. Next is children like playing flying kites. Okay, so children this is subject, like it's a verb and flying kites it's a phrase. Okay, so with the help of subject, children and like verb we can make this sentence. If I will not write subject, children and like, so it will become a phrase. So ye phrase ban jayegi, theek hai? So for phrase I will keep these points. Okay, to jo phrases hoti hai unke liye in points ka hona zaruri hai, theek hai? Now I will explain kinds of phrases, types of phrases. जो phrases होती है उसके कुछ kinds होते हैं. First is noun phrase. Second is verb phrases. And third is prepositional phrase. And fourth is adjective phrase. And fifth is adverbial phrase. So these are five kinds of types of phrases. First is noun phrase. What is the definition of noun phrase? The phrase that has a noun or pronoun as the main word is called noun phrase. Noun phrase क्या होती है? जिसमें जो main word होता है वो noun और pronoun हो, that is called noun phrase. Let's see the example. First is my brother. Okay, so my brother it's a noun phrase example, and the cat this is also the example of noun phrase. A good student this is also the example of noun phrase. As you all know students, noun it tells the person, place, animals and things name. Noun kya hote hai? Naming words hote hai, theek hai? To jo noun phrase hoti hai it means jo noun ko express karti hai, jo noun ke bare mein batati hai, jo main word hai wo jo noun hai ya pronoun hai to wo hamari noun phrase hoti hai. These are examples of noun.
नाउन फ्रेज, सेकंड वर्ब फ्रेज. वर्ब फ्रेज, वर्ब यू ऑल नो, यानी कि जो एक्शन वर्ड्स होते हैं या फिर हेल्पिंग वर्ब्स, ये सब वर्ब होती हैं. तो वर्ब फ्रेज क्या होती है? द वर्ब फ्रेज दैट हैज अ वर्ब. वर्ब फ्रेज क्या होती है? जो वर्ब को रखती है और मोर देन वन वर्ब एट द मेन वर्ड. जो मेन वर्ड होता है उसमें या तो एक वर्ब हो या एक से ज़्यादा वर्ब हो, तो वो हमारी वर्ब फ्रेज कहलाती है. लेट्स सी द एग्जाम्पल. कैन सिंग, बोथ आर वर्ब. कैन इज ऑक्सिलरी वर्ब एंड सिंग इज अ मेन वर्ब. ठीक है, तो ये दोनों क्या है? वर्ब है. ठीक है, एंड विल डू यहाँ पर भी ये दोनों वर्ब हैं, एंड इज गोइंग यहाँ भी दोनों वर्ब हैं. तो एक जो मेन वर्ड है वो उसमें एक या एक से ज़्यादा वर्ब होती है तो वो वर्ब फ्रेज कहलाती है. ठीक है, एंड नेक्स्ट इज प्रपोजिशनल फ्रेज. प्रपोजिशन यू ऑल नो क्या होते हैं? जो नाउन और प्रोनाउन के रिलेशन को बताते हैं वो प्रपोजिशन होते हैं. जैसे इन, ऑन, बिटवीन, ऑल आर एग्जांपल्स ऑफ प्रपोजिशंस. तो जो प्रपोजिशन फ्रेज होती है वो क्या होती है? द फ्रेज दैट बिगिंस विथ अ प्रपोजिशन इज कॉल्ड अ प्रपोजिशनल फ्रेज. एक ऐसी फ्रेज जो प्रपोजिशन से स्टार्ट हो, जैसे इन से स्टार्ट हो, एट से स्टार्ट हो, या ऑन से स्टार्ट हो, या जितने भी प्रपोजिशन हमने स्टडी किए, यू ऑल नो अबाउट द प्रपोजिशंस, तो उनसे जब कोई फ्रेज स्टार्ट होती है दैट इज कॉल्ड प्रपोजिशनल फ्रेज. ठीक है, लेट्स सी द एग्जांपल. एट होम. सो एट क्या है? ये एक प्रपोजिशन है. और जो प्रपोजिशन क्या होते हैं? जो नाउन और प्रोनाउन को रिलेशन को बताते हैं. ठीक है, तो एट क्या है? एक प्रपोजिशन है. और इस फ्रेज में जो इन है वो भी एक क्या है? प्रपोजिशन है. एंड हेयर ऑन, इट्स अ प्रपोजिशन. तो ये जो प्रपोजिशनल जो फ्रेजेस होती है वो जो है वो किससे स्टार्ट होती है? प्रपोजिशन से स्टार्ट होती है. ठीक है, नेक्स्ट है एग्जेक्टिव फ्रेज. एग्जेक्टिव फ्रेज क्या होती है? द फ्रेज दैट डिस्क्राइब अ नाउन और प्रोनाउन इज कॉल्ड अ एग्जेक्टिव फ्रेज. जो एग्जेक्टिव फ्रेज होती है वो नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करती है. जैसे आपको पता है कि एग्जेक्टिव क्या होता है? एग्जेक्टिव इज अ वर्ड दैट यूज टू एड समथिंग टू द मीनिंग टू नाउन और प्रोनाउन. ठीक है, तो जो एग्जेक्टिव होते हैं जो नाउन प्रोनाउन में कुछ ऐड करते हैं दैट इज कॉल्ड एग्जेक्टिव. तो एग्जेक्टिव फ्रेज क्या होती है? द फ्रेज दैट डिस्क्राइब ए नाउन और प्रोनाउन इज कॉल्ड एन एग्जेक्टिव फ्रेज. एंड इट मे हैव एन एग्जेक्टिव एज द मेन वर्ड. जो मेन वर्ड होता है उसमें एक एग्जेक्टिव होता है. लेट सी द एग्जाम्पल. वेरी पुअर. तो यहाँ पर जो है वेरी जो पुअर है अपने जो नाउन और प्रोनाउन उसमें कुछ ऐड करता है, यानी कि वो नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब जो करता है वो एग्जेक्टिव फ्रेज होता है. नेक्स्ट एक्सट्रीमली गुड. तो यहाँ पर भी जो एक्सट्रीमली वर्ड है वो नाउन या प्रोनाउन को क्या कर रहा है? यहाँ पर उसको डिस्क्राइब कर रहा है. ठीक है, एंड टू डिफिकल्ट इट इज ऑल्सो डिस्क्राइबिंग द नाउन एंड प्रोनाउन. ठीक है, तो नाउन और प्रोनाउन को जो डिस्क्राइब करता है जो वर्ड वो क्या कहलाता है? एग्जेक्टिव फ्रेज कहलाता है. ओके, सो फर्स्ट नाउन फ्रेज, सेकेंड वर्ब फ्रेज, एंड थर्ड इज प्रपोजिशन फ्रेज, एंड फोर्थ इज एग्जेक्टिव फ्रेज. नाउन फ्रेज जो नाउन के बारे में बताता है. एंड वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग फॉर नाउन फ्रेज, टू आइडेंटिफाई नाउन फ्रेज वी कैन स्टार्ट क्वेश्चन विथ व्हाट एंड हुम. अगर व्हाट और हुम से हम कोई क्वेश्चन करेंगे तो उससे जो आंसर आएगा उससे हम नाउन फ्रेज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं. ठीक है, सेकेंड वर्ब फ्रेज, यदि किसी फ्रेज के अंदर जो मेन वर्ड है वो एक वर्ब भी हो सकती है और एक से ज़्यादा वर्ब भी होती है वो वर्ब फ्रेज होती है. प्रपोजिशनल फ्रेज, जो फ्रेज प्रपोजिशन से स्टार्ट होती है इन, एट, ऑन, वो प्रपोजिशनल फ्रेज होती है. एग्जेक्टिव फ्रेज वो होती है जो नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करती है. तो वो क्या होती है? एग्जेक्टिव. क्या होती है? एडवर्ब. इट मीन्स अ वर्ब दैट मॉडिफाई वर्ब एग्जेक्टिव एंड अदर एडवर्ब दैट इज कॉल्ड एडवर्ब. सो एडवर्बल फ्रेज जो होती है दैट हैज एन एडवर्ब एज द मेन वर्ड इज कॉल्ड एन एडवर्बल फ्रेज. जो मेन वर्ब जो होता है मेन वर्ड वो एडवर्ब हो, एडवर्ब के बारे में बताए तो एडवर्बल फ्रेज होती है. फॉर एग्जाम्पल वेरी क्विकली एंड क्वाइट हैप्पीली, दीज आर एग्जाम्पल ऑफ एडवर्बल फ्रेज. सो आई एक्सप्लेन फाइव काइंड्स ऑफ फ्रेजेस. फर्स्ट इज नाउन फ्रेज एंड सेकेंड वर्ब फ्रेज एंड प्रपोजिशनल फ्रेज, एग्जेक्टिव फ्रेज एंड फिफ्थ इज एडवर्बल फ्रेज. ओके, सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड ऑल
kinds of phrase with the help of these example and how you will identify all phrases in a sentence. So let's see the first. I love my two beautiful daughters. So in this sentence there is a one phrase, my two beautiful daughters. ठीक है, तो यहाँ पर जो phrase है वो कौन सी phrase है, how you will identify, it means यहाँ पर अगर मैं बोलूँ I love, ये एक clause हो गया, लेकिन हमें किसे आइडेंटिफाई करना है फ्रेज को और वो बताना है कि कौन से फ्रेज है. सो टू ब्यूटीफुल डॉटर्स, तो यहाँ पर जो माय टू ब्यूटीफुल डॉटर्स है एक नाउन फ्रेज है. क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसके बारे में बताया जा रहा है, नाउन के बारे में बताया जा रहा है. ठीक है, सेकेंड है द वुमेन नियर द विंडो शाउटेड लाउडली. सो यहाँ पर जो द वुमेन है, द वुमेन नियर, ये एक नाउन फ्रेज है क्योंकि नाउन के बारे में बता रही है. और जैसे मैंने आपको बताया नाउन फ्रेज में अगर आप व्हाट और हुम से अगर क्वेश्चन करते हो तो जो आंसर आएगा वो हमारी नाउन फ्रेज होती है. नेक्स्ट, बोथ द स्टूडेंट्स आर वेरी फ्रेंडली. सो यहाँ पर जो है वेरी फ्रेंडली वो एक फ्रेज है. अब ये कौन सी फ्रेज है, वो एक एग्जेक्टिव फ्रेज है. क्यों है? क्योंकि एडजेक्टिव क्या होता है, जो किसी नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी को बताता है. तो यहां पर जो स्टूडेंट्स है उसकी क्वालिटी को बताया जा रहा है वेरी फ्रेंडली, तो ये एडजेक्टिव फ्रेज है. नेक्स्ट है द किड्स आर अफ्रेड ऑफ डार्क. सो यहां पर जो है अफ्रेड ऑफ डार्क, ये एक फ्रेज है. अब ये कौन सी फ्रेज है, अफ्रेड ऑफ डार्क, ये एग्जेक्टिव फ्रेज है. क्यों? क्योंकि जो किड्स है वो किससे अफ्रेड हो गए, अफ्रेड ऑफ डार्क, तो यहां पर जो है किड्स की एक वो क्वालिटी को बताया जा रहा है afraid of dark, तो ये एक एग्जेक्टिव फ्रेज है. नेक्स्ट, ही बिहेव्ड वेरी वेल. सो यहाँ पर जो फ्रेज है वो है वेरी वेल, और वेरी वेल जो है वो एक एडवर्ब फ्रेज है. क्यों है एडवर्ब फ्रेज? क्योंकि बिहेव्ड, कैसा बिहेव्ड, हाउ बिहेव्ड ही. तो यहाँ पर जो आंसर है, जो क्वेश्चन है, हमने हाउ से पूछा और आंसर जो आ गया वो है वेरी वेल, तो वो एक एडवर्ब फ्रेज है. एज यू ऑल नो, एडवर्ब फ्रेज जो मॉडिफाई करती है वर्ब को या एडजेक्टिव को या अदर एडवर्ब को, वो एडवर्ब होती है. तो यहाँ पर जो बिहेव्ड है वो कैसा किया गया, वेरी वेल, तो ये एक एडवर्ब फ्रेज है. ठीक है, नेक्स्ट, ही विल बी वर्किंग केयरफुली. अब इस दिस सेंटेंस वी कैन नॉट से केयरफुली, इट्स अ फ्रेज. क्यों? क्योंकि केयरफुली जो है वो एक सिंगल वर्ड है, जबकि फ्रेज क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स. तो यहां पर जो है विल बी वर्किंग, ये एक फ्रेज है. अब ये कौन सी फ्रेज है, ये वर्ब फ्रेज है. क्यों? क्योंकि यहां पर विल बी और वर्किंग दोनों ही क्या है, वर्ब. जैसे मैंने आपको बताया था वर्ब फ्रेज में वी कैन राइट वन वर्ब एंड मोर देन वन, तो यहां पर दोनों ही क्या है, वर्ब, इसलिए ये क्या है, एक वर्ब फ्रेज है. सो स्टूडेंट्स वी कैन आइडेंटिफाई ऑल फ्रेजेस लाइक दिस, हम इस तरीके से फ्रेजेस को आइडेंटिफाई करते हैं. सो इन दिस लेसन यू हैव लर्न द डेफिनेशन ऑफ फ्रेज एंड काइंड्स ऑफ फ्रेज एंड हाउ यू विल आइडेंटिफाई फ्रेज. ओके, सो आज के लिए हम इतना ही करेंगे. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड हैव ए नाइस डे.